आजकल फीमेल की वो डिमांड नहीं है जो आजकल ट्रांसजेंडर्स की चल रही है ठीक है अब सौ पचास की बात तो बहुत दूर की बात करें सौ पचास औरतें लेती हैं ठीक है कम्युनिटी के पास जो आ, लोग आते हैं वो हर तरह के लोग होते हैं गाँव से आए हुए सीधे साधे लोग भी होते हैं मौलवी हजरात भी जो मतलब वो भी आते हैं और उसके बाद डॉक्टर वकील इंजीनियर सब लोग आते हैं हर तरह के लोग हम लोग जो है वो मोस्टली तो हेट्रोसेक्सुअल होते हैं ठीक है ना कि एक ट्रांसफ्यूमेन है तो वो लड़कों की तरफ इन्वॉल्व होगी या ट्रांसमैन के अंदर भी हो सकती है तो हमारी फीलिंग्स जो है वो पे लड़कों की तरफ होती है। आपका मेज़बान रज़ा आपकी हाजिर है और आप देख रहे हैं मेरे साथ है दिया, ये है और बीए पास है इन्होंने कॉम किया और मुल्क के लिए अपनी खिदमत सर अंजाम दे रही है ये कहाँ पे काम कर रही हैं और इनकी लाइफ पे हम बात करेंगे इनसे आइए बात करते हैं असलम दिया कहाँ से हैं आपका ताल्लुक कहाँ से मैं लाहौर से हूँ बेसिकली और जो मैं काम कर रही हूँ वन जी ओ है ट्रांसपेस एन जी ओ जो है हम लोग ट्रांसजेंडर्स के राइट्स के ऊपर काम कर रहे हैं उनकी जो हेल्थ है एच आई वी के ऊपर काम कर रहे हैं और जो उनको कई मसले मसायल होते हैं तो एज ए एक्टिविस्ट मैं उनके साथ हूँ अपनी कम्यूनिटी के लिए जी सबसे पहले हमारे नाजर को बताएँ कि ट्रांसजेंडर्स में, में मेल फ़ीमेल का क्या कॉन्सेप्ट ट्रांसजेंडर मेल और फीमेल इस तरह से होते हैं जिनके अंदर एक्सप्रेशन जो होते हैं फीमेल वाले होते हैं तो वो वो फीमेल की तरफ आते हैं और जिनके अंदर मेल एक्सप्रेशन होते हैं वो मेल की तरफ आते हैं तो दो अलग अलग किस्में ट्रांसजेंडर मेल और ट्रांसजेंडर फीमेल जो है वो अपने आप को इसी तरह से कंसिडर करते हैं आप आपको कब पता लगा कि आप ट्रांसजेंडर हैं या आपको कब अपने आप को आपने मर्दों से डिफरेंट पाया? आ, मैं लोगों को ये बताना चाहती हूँ कि मुख्त किस्म के लोग होते हैं हमारी कम्युनिटी के अंदर मतलब ट्रांसजेंडर के अंदर किसी को बाद में पता चलता है किसी को स्टार्टिंग से ही पता चल जाता है लेकिन मुझे बचपन से ही पता था और आ, जैसे जैसे मैं बड़ी होती की तो चीज़ें जो है वो साफ होती गई तो लेकिन ये चीज़ बताना कि हम सबको क्या कब पता लगता है ये थोड़ा सा मुश्किल है क्योंकि हर इंसान जो होता है वो डिफरेंट होता है कि क्योंकि कहींयों को सोलह सतारह साल की एज पर जाके पता चलता है और कईयों को जल्दी ही पता चल जाता है आपको तो बहुत छोटी एज में पता लग गया तो आपका जो स्कूलिंग थी और जो कॉलेज लाइफ गई उसमें आपको किन मुश्किल का सामना करना मुश्किल तो बहुत ज़्यादा थी मुझे क्योंकि आपको पता है सोसाइटी किस तरह से है एजुकेशन के अंदर हमारे जेंडर के बारे में कोई नहीं पढ़ाया जाता उनको सिखाया नहीं जाता हमारे जो टीचर्स होते हैं उनको नहीं पता होता कि एक जेंडर है स तरह से इसे लेकर चलना है जब लोग मजाक करते हैं बच्चे जो आ, साथ में स्कूल में पढ़ते हैं वो मजाक करते हैं तो टीचर को टीचर्स जो होते हैं उनको अवेयरनेस नहीं होती कि किस तरह से इस चीज़ को हैंडल करना है वो भी हमें ही आ, ब्लेम कर रहे होते हैं कि आप क्यों इस तरह से हैं ठीक है हालाँकि ये चीज़ बहुत गलत है आ, ये नहीं होनी चाहिए अगर एजुकेशन में हमारी ये चीज़ डाली जाए कि एक जेंडर है तो इसको इसी तरह कबूल करना चाहिए जिस तरह एक मेल और फीमेल को किया जाता है तो काफ़ी चीज़ें जो हैं वो साफ हो जाएंगी और आसान हो जाएंगी हमारे लिए आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होने तक कोई मुश्किल वाक्य जो आपको पेश आया हो स्कूल या कॉलेज या बहुत सी मुश्किलें होती हैं लेकिन वही एक नाजर के लिए मैं मैं सिर्फ ये बात करना चाहती हूँ कि अब वो जो मुश्किलें हम लोग बता बता के थक गए हैं मतलब लोग जो है बुली करते हैं हम लोगों को टीचर्स जो हैं वो हमारे साथ आ, आ, मतलब नाानसाफियाँ कर जाते हैं कई जगहों पर तो बहुत सारी चीज़ें हैं जगह जगह घर से लेकर सोसाइटी से लेकर स्कूल से लेकर हर जगह हमें जो है वो इस तरह से इम्तियाजी सलूक का सामना करना पड़ता है आपने बड़ी सरवाइव किया और बड़ी मुश्किल देख के आपने अपनी तालीम मुकम्मल की मुल्क के लिए भी आप क्या करना चाह रहे हैं जो आप काम कर का रहे हैं उसकी थीम क्या है मंशूर क्या है आ, हमारा जो काम है बेसिकली वो ये है कि हमारी कम्युनिटी को अपने राइट्स नहीं पता उनको नहीं पता कि उनके उनके साथ जो ज़्यादी हो रही है तो वो कहाँ जाएँ किसके साथ जाके मतलब किस किस्म की ज़्यादा थोड़ा सा भी किस्म की ज़्यादा अगर होती है तो उनको तो पता ही नहीं है बेसिक राइट जो उनको नहीं पता हमारे क्या है उनके उनके हमारे ट्रांस जो बच्चे हैं उनके घर वाले उनके ऊपर जो है वो म करते हैं ज़्यादियाँ कर रहे होते हैं बच्चों को नहीं पता होता जब वो बड़े हो जाते हैं सोसाइटी झ़तियाँ कर रही थी हमें घर नहीं मिलते हैं लोग रेंट पे घर नहीं देते हैं हम लोगों को और ये सारी चीज़ें जो हैं पुलिस आ जाती है घरों के अंदर पुलिस उनको डराती धमकाती है तो उनको पता नहीं होता कि हम इसके ऊपर क्या कर सकते हैं तो मेरा जो मौकफ होता है हर दफ़ा और कम्यूनिटी के लिए कि जब कम्युनिटी ऐसी चीज़ें फ़ेस करती है तो मुझे लगता है कि हमें कम अज़ कम बताना चाहिए कि ये आपका राइट है अगर आपको किसी ने तंग किया आपको किसी ने धमकराया धमकाया तो आप कहाँ जा सकते हैं क्या कर सकते हैं उन चीज़ों के खिलाफ जब तक हम इस चीज़ के खिलाफ उठ खड़े नहीं होंगे तब तक हमारे साथ ज़्यादा होती ही रहेंगी अच्छा बड़ा मशहूर है जी ट्रांसजेंडर के बारे में कि ये सिर्फ सेक्चुअली होते हैं और पचास साठ रुपए से ले कर सौ पाँच सौ के अंदर ये सेक्स कर रहे होते हैं ये जो सेक्सुअल जो मामला है इसको आप किस नज़र से देखते हैं सबसे पहले तो मैं ये बताऊँगी थोड़ा सा मुश्किल बात है लेकिन मैं कर देती हूँ कि आजकल फ़ीमेल की वो डिमांड नहीं है जो आजकल ट्रांजेंडर्स की चल रही है ठीक है आप सौ पचास की बात तो बहुत दूर की बात करें सौ पचास औरतें लेती हैं ठीक है <laughs> लेकिन दूसरी बात यह है कि कम्यूनिटी को आ, लोगों ने ही इस तरफ डाला है जब जॉब नहीं देंगे आप आ, उनको काम नहीं देंगे कहीं भी तो वो फिर क्या करेंगे सर्वाइव तो करना है ना उन्होंने तो क्या करेंगे वो फिर यही काम करेंगे तो आप उस चीज़ को टैबू बना के कि वो सिर्फ सेक्स सेक्स वर्किंग ही करती है बैकिंग करती है तो ये चीज़ तो गलत है ना पहले आप जॉब

के ख़िलाफ़ बाहर निकले थे तो उस दिन हम लोगों ने ये नारा लगाया था कि नहीं आप लोग तो ट्रांसजेंडर हैं आप लोगों को एक अलग हकूक दिए जा रहे हैं तो फिर जब आप उनमें मिक्स हो जाएंगे उस दायरे में आ जाएंगे तो ये हकूक कहां जाए देखें सबसे पहले बात तो ये है कि सोसाइटी ने हमें अलग थलग किया रखा इतने सालों से तो हम लोग क्यों अलग जाके अपना एक दिन मनाएं ठीक है हम लोग भी आप ही लोगों में से हैं हम लोग भी औरत मार्च में उतने ही शरीक होंगे उतने ही हक मांगेंगे जितनी औरतें मांगती हैं हम लोग ने भी उतनी ही मांगे तो मुझे नहीं लगता कि हम अलग जाकर अपने राइट्स मांगेंगे तो इसलिए हम वहाँ पे थे जी तो दिया हमारे नाजर जानना चाहेंगे जैसे प्यार मर्दों को होता है औरतों को होता है क्या आप लोगों को भी ऐसे ही जुनून की हद तक प्यार होता है उसकी कैफियत क्या होती है और आप लोगों का जो प्यार में जो सेक्सुअल आप लोग सोचते हैं एक दूसरे के साथ रहने का वो क्या तरीक़ाकार बहुत मुश्किल सवाल आपने पूछ लिया प्यार जो फीलिंग होती है वो तो उसको जेंडर के साथ हम लोग मैच नहीं कर सकते हैं फीलिंग्स तो हर इंसान के अंदर होती है कोई भी इंसान औरत है मर्द है ट्रांसजेंडर उसके अंदर एक प्यार की फीलिंग्स तो हमेशा रहती है इस कमी को तो कोई पूरा नहीं कर सकता अगर हम लोग ये बात करें कि हम एक ट्रांसजेंडर हैं तो हम लोग तो इस फीलिंग्स के साथ नहीं है हम तो अलग थलग हैं तो ऐसा नहीं हो सकता हमें भी प्यार होता है और बहुत ज़्यादा हो जाता है मतलब जैसे आप देखते हैं जी मर्दों को ज़्यादा बेवाक आ जाता है और औरतों को वफादार है। हैं। आप <laughs> तो है के के ले है। लेकिन आपके ख्याल से जो ट्रांसजेंडर्स हैं अगर ये प्यार करें तो ये कितनी वफा करते हैं 80 परसेंट हंड्रेड परसेंट या फिफ्टी परसेंट मुझे लगता है अगर प्यार करें तो हंड्रेड परसेंट करते हैं अगर ना करें तो फिर वो घुमाई आपको तो कभी प्यार हुआ जी कितना मुझे हंड्रेड परसेंट जो आप पूछ रहे थे मुझे वो हुआ है <laughs> तो अभी आप आप लोगों की लाइफ कैसी होती है अगर प्यार हो जाए तो आपका जो लवर है वो किस तरह रहता है थोड़ा सा नाजरीन इंटरेस्टिंग है इस बात में बताइए हम लोगों का प्यार ये है कि हमें प्यार में भी वो राइट्स नहीं मिलते जो हम लोगों को मिल रहे होते हैं मर्द को औरत को मिल रहे होते हैं हमें तो वो भी राइट्स नहीं मिलते लोग छुप छुपा के हमारे साथ रिलेशन में रहते हैं तो बहुत मुश्किल काम है हमारे लिए आपके ख्याल से किस टाइप के लोग रिलेशन में रहते हैं छुप छुपा के देखिए मुझे लगता है कि अगर तो एक लड़की के साथ भी कोई प्यार कर रहा है तो वो भी कई दफ़ा ऐसा होता है कि लोग छुप के करते हैं ये चीज़ें लोग नहीं बताते शायद हमारे साथ भी इसी तरह से है कम्यूनिटी के पास जो आ, लोग आते हैं वो हर तरह के लोग होते हैं गाँव से आए हुए सीधे साधे लोग भी होते हैं मौलवी हजरात भी जो मतलब वो भी आते हैं और उसके बाद डॉक्टर वकील इंजीनियर सब लोग आते हैं हर तरह के लोग लेकिन छुपे हुए आते हैं और बदनामी का जो दाग है वो आपके सर पर हाँ वो हमारे सर पे आ जाता है कि कम्युनिटी इस तरह से बदनाम की भी होती है कि ये लोग इस तरह से काम करते हैं हालांकि काम तो वो लोग आके कर रहे होते हैं ना वो लोग आके ये सारी चीज़ें कर रहे होते हैं अगर जी सेक्स वर्कर सेक्स में कर रहे हो तो आप लोग उनको कौन सी सहूलियात देंगे कि वो इस चीज़ से अपनी जान छुड़वा के और कोई काम और किसी अच्छे धंधे की तरफ मेरा सबसे बड़ा मुतालबा है यही कि जो कम्युनिटी को जॉब्स दी जाएँ इतनी पाकिस्तान के अंदर फैक्ट्रियाँ हैं इतने शॉप्स हैं मॉल्स हैं तो अगर आप किसी एक जगह पे किसी एक ट्रांसजेंडर को एडजस्ट कर लेंगे तो इतनी बड़ी कोई कम्युनिटी नहीं है जो संभाली नहीं जा सकती तो काफ़ी चीज़ें जो है कवर हो जाएंगी मतलब कि ये जो मजबूरी से भी कई लोग इस साइड पर हैं वो ख़त्म हो जाएगा और थोड़ा सा माशरा बेहतरी की तरफ आएगा अच्छा लास्ट पे आप क्या पैगाम देंगे जो नए ट्रांसजेंडर्स हैं जिनको नहीं पता है या आप आवाम के लिए या हुक्मरानों के लिए एनी कोई भी क्या पैगाम दें सबसे पहले तो मैं अपनी गवर्नमेंट का जो शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ जिसने हमारा जो प्रोटेक्शन एक्ट है वो दो हज़ार अठारह में पास किया है हमें बहुत सी सहूलियात हैं उनके साथ हम लोग अपने घरों में सुकून से बैठे होते हैं वो अपने प्रोटेक्शन एक्ट को लेकर हमें कोई फजूल पुलिस वाला आके तंग नहीं करता कोई फजूल हमें आके पूछता नहीं है इस तरह से हम अपना बता सकते हैं अपना जेंडर हमारा अब क्लियर हुआ है हमारे पास आई डी कार्ड्स हैं हमारे पास काफ़ी वो सहूलतियाँ हैं जो आम लोगों की होती हैं दूसरी बात आपने ये कही कि मैं अपनी कम्युनिटी को क्या मैसेज देना चाहती हूँ मैं अपनी कम्युनिटी को ये मैसेज देना चाहती हूँ कि आप लोग थोड़ा सा मेहनत करें जॉब्स की तरफ आएँ आप मतलब ठीक है बैगिंग जो कर रहे हैं क्योंकि कोई जॉब नहीं है बैगिंग करते हैं सेक्स वर्किंग करते हैं आप थोड़ा सा उस चीज़ को लाइट करके जॉब्स की तरफ भी आए अपने कारोबार करें छोटे मोटे कम्युनिटी के पास इतने स्किल्स हैं मेकअप आर्टिस्ट हैं कुकिंग का काम करते हैं तो मुझे लगता है कि अगर जॉब्स नहीं मिलती तो आप अपना फूड पांडा कि तरह कितनी एप्लीकेशन हैं जो घरों में खाना बना के आ, कर रहे हैं काम तो आप इस इसी तरफ थोड़ा मेहनत करें थोड़ा सा इस तरफ आएँ अच्छा ये बताएं हम लोग अक्सर देखते हैं कि इशारों पर भी ये ट्रांसजेंडर्स खड़े हुए हैं कुछ लोग उनका बहरूब लेके खड़े हुए हैं और रुटकैतियाँ भी गा रहे हैं और इस तरह का जो क्राइम है इसको आप लोग किस तरह सेटल करते हैं मैंने भी काफ़ी चीज़ देखी है शाहरों के ऊपर जब मुझे पता लगता है कि वहाँ पे लड़के जो हैं वो गांव से आके मेकअप करके मांग रहे होते हैं तो हम लोग कोशिश तो करते हैं कि इन चीज़ों को हम लोग ट्रेस करें निकालें उन लोगों को बाहर लेकिन ज़्यादा काम तो ये गवर्नमेंट का है ना कि गवर्नमेंट इस चीज़ को देखे कि कोई भी आके जो है वो इस तरह से चीज़ें ना करे मतलब जो असल ट्रांसजेंडर हैं उन पर अफेक्ट करती है उनका खड़ा होना और उनकी जो गलत है वो तो ठीक है लेकिन उसके साथ साथ देखें ना जब वो आके यहाँ पर टिकटियाँ डालेंगे या गलत चीज़ें करेंगे तो हम लोग तो बदनाम होंगे ना और हमारी कम्युनिटी के बारे में तो मशहूर है कि ये मासूम लोग हैं बहुत कम उनके ऊपर वो कोई जुर्म करते हैं तो जब वो लोग यहाँ पर आके इस तरह की चीज़ें करेंगे तो लोगों का तो हम लोगों पर बिलीव जो होगा खत्म होगा ना ये हमें बहुत नुकसान होता है इस चीज़ का आप थोड़ा लाइफ के बारे में बताएँ कि कैसी लाइफ चलती है सारा दिन कैसा रहता है क्या करती हैं कितने लोग आपके साथ होते हैं <laughs> लाइफ तो मेरी बहुत आसान है मैं सुबह जॉब पे जाती हूँ तो कम्युनिटी के अंदर आना जाना मेरा दिल लगा रहता है मैं कम्युनिटी के घरों में जाती हूँ तो मुझे अच्छा लगता है ये सारी चीज़ें और दूसरा मैं जब अपने घर पे आ जाती हूँ तो मुझे खाना बनाना होता है मुझे टिकटॉक भी बनाने होते हैं <laughs> तो मुझे टिकटॉक का बहुत शौक़ है तो मैं इसलिए मतलब अपना दिल लगाए रखती हूँ एजीतिया अभी हमने आगे देखा आप इतना अच्छा डांस कर रही थी डांस की तबीयत तो कहाँ से ली डांस के लिए मेरे जो और टीचर हैं वो नदीम लक्की जी हैं उनके साथ उनसे मैं काफ़ी कुछ सीखती हूँ और आने वाले टाइम में काफ़ काफ़ी कुछ सीखूंगी उनसे और रेगुलर ये रिहर्सल हो रही होती है जैसे हम आए हमने देखा आप बिल्कुल पसीने में शराबूर और बड़े अच्छे अच्छे गाने कौन से गाने पसंद हैं आपको जिस पर आप डांस करती हैं मुझे मोस्टली जो है पंजाबी गाने पसंद हैं तो पंजाबी गानों पर डांस करना मुझे अच्छा लगता है ज़्यादा और डांस के बाद फिर खाना पकाना भी खुद ही होता है कि किसी से बनवाती है खाना खुद भी बना लेती हूँ जो फ्रेंड्स मेरी आती हैं तो वो भी खाना बना लेती हूँ आप कौन कौन सी डिश बना सकते हैं मैं तो काफ़ी पाकिस्तानी तकरीबन मैं सारे खाने बना लेती हूँ देसी जो है और इंडियन खाने भी काफ़ी बना लेती हूँ मैं अम्मी तो आपको सिखाती नहीं है तो इतने अच्छे तरीकेदार खाने कैसे बनाने आ जाते हैं <laughs> ये जो है वो स्टार्टिंग में जो खाना बनाना शुरू किया अपने लिए तो आहिस्ता आहिस्ता पता चला कि किस तरह से बनाना है दूसरा नेट से भी काफ़ी हेल्प मिलती है नेट से जाके आप किसी भी चीज़ की रेसिपी जो है सर्च कर सकते हैं बना सकते हैं जी तो नाज़रीन आपने सुनी दिया की बातें दिया हमारे माशरे का एक बहुत ही ख़ास हिस्सा हैं अगर इनको पाकिस्तान में इनका मुक़ाम दिया जाए इनके राइट्स दिए जाएँ तो ये हमारे मुल्क के लिए बहुत ही अच्छा साबित हो सकती हैं इसी के साथ अपने मेज़बान को इजाज़त दीजिए अल्लाह हाफिज